मुस्कुराने लगा है पतिया मुस्कुराने लगी है आ गए हैं बाहर चमन में तितलिया मुस्कुराने लगी है उनके कद हे उनके कदमों का एजाज है सूखे धन भर गए बकरियों के पेड़ सूखा हरा हो गया मोस्को रान लगी है पेड़ सूखा हरा हो गया है तालिया मोस्को रान लगी है হজরতে জাবির রাজি আল্লাহ তালানহ যুদ্ধে আমার নবীর পেটে পাথর বাধা দেখে দাওয়াত করেছিলেন আমার নবীকে শুধু দাওয়াত করেছিলেন আর আমার নবী সমস্ত সাহাবিকে নিয়ে গিয়ে মাত্র আধা কিলো আটার একটা ছোট্ট ছাগলের বাচ্চাতে সমস্ত সাহাবিকে পেট ভর্তি খাওয়ার খাওয়িয়েছেন মোহাম্বতে বলুন সুবাহান আল্লাহ দিজো খন্দক মে দাওয়াত নবী में दावत नबी को अपने हमरा ही लेके सभी को हजरत जाबिर के घर जब गए हो रोटियां मुस्कुराने लगे हैं हजरत जाबिर के घर जब गए रोटियां मोस्को राने लगी है फूल भी मोस्को राने लगा है पतिया मोस्को राने लगी है बिखती जा से घर जो पसाया मीनों की मां उनको बनाया अब तो बेवा के हाथों में फिर से चूड़िया मुस्को रहा लगी है अब तो बेवा के हाथों में फिर से চোড়িয়া মস্ক রানে একটু আগে বললাম যে মেয়েদেরকে জিন্দা দফন করে দিত প্রাক ইসলামিক যুগে অজ্ঞতার যুগে মূর্খতার যুগে এই নারীদেরকে তারা ভালোবাসা দিত না ছোট বাচ্চা নারী হলে তাকে জিন্দা দফন করে দাওয়া হতো কবি সেই কথাটাকে তুলে ধরেছেন डालिया मुस्कुरा में लगी है जिंदा दर करते थे लड़की जिंदा दर करते थे लड़की हो गए हसी सदका सदकाए मुस्ताफा है जो दिल पर बेटियां मुस्कुराने लगी है सदका ए मुस्ताफा है के दिल पर पेटिया मुस्कुराने लगी है फूल भी मुस्कुराने लगा है पत्तिया मुस्कुराने लगी है आ गई है बहारे चमन में चितलियाँ मुस्कुराने लगी है अब तो बेवा के हाथों में फिर से चोरियां मुस्कुराने लगी है हजरत जाबिर के घर जब गए

আমি বললাম আর দুনিয়া ও সিজনুল কাফির দুনিয়াটা হচ্ছে মোমিনদের জন্য কৈদখানা জেলখানা হ্যাঁ বাবুর